राम राम बे सारी बाणा ने। और आज बुढ़िया का भजन सुनावांगे। बे बुढ़ापा में आड़ गोडे कमजोर हो जैसे, खांसी जुकाम हो जैसे, और बे बुढ़ी का थूक लाल भी आपका बस में नहीं रहा है तो बे खांसी आओगी तो थूक भी पड़ेगा। और फिर बहू के कवर सासू के कवर बे सुनियो इस भजन में। रात नए खांसी आगी बेली में पड़ गया तू, रात नए खांसी आगी बेली में पड़ गया तू, बाण जाडे का बिना बहुआ ने प्या दिया काटा सीत, बाण जाडे का बिना बहुआ ने प्या दिया काटा सीत।
वे मेरी बाजी आई दोनों तो जोड़े बैरन हाथ बहुए मेरी बाजी आई दोनों तो जोड़े बैरन हाथ सास मन माफी दे सेवा करूंगी दिन रात सास मन माफी दे सेवा करूंगी दिन रात बहुए मेरी जुग जुग जियो तेरी माँ के जाए धीर बहुए मेरी जुग जुग जियो तेरी माँ के जाएगी। राम राम वे सारी वाणा ने और वे बुढ़ापे का वजन सुनाया और पसंद आओ तो लाइक करियो शेयर करियो और कमेंट करके जरूर बताइयो वे किसा लगे।